हाँ भाई आए अपने श्रीगोंदा कामटी से और उनको बीटल बकरी लेनी थी भाई को। टोटल 10 बकरी ले आगे छोड़ो ना, फिरोज भी 2 मिनट बकरी छोड़ो ना। 10-12 बकरी थी भाई। कैसे लगा भाई दीपक भी माल अपना? रेट कैसे लगा माल? रेट भी अच्छे है ना? क्या बोलना चाहते जरी वाला गोट फार्म के बारे में, कुछ बोलना चाहते हैं भाई? हर कोई आके देख सकता है, अच्छा अच्छा रहेगा। अच्छे है ना, और रेट वगैरह अच्छे है ना अपना? ये आए थे 10-12 बकरी ली, क्वालिटी अच्छी है ना? तो पार्ट लिए बड़ी बकरी लिए बीटल में, सब पूरे सब क्वालिटी माल है। जा रहे हैं अभी भाई जरी वाला गोट फार्म से लेकर ही माल।